इमरान मसूद। माननीय सभापति महोदय, महामहिम राष्ट्रपति महोदय के अभिभाषण पर आपने मुझे बोलने की अनुमति दी, मैं आपका आभारी हूं। महामहिम ने अपने संबोधन में स्वास्थ्य जैसे महत्वपूर्ण विषय पर मात्र 15 सेकंड के अंदर अपनी बात समाप्त कर दी। मान्यवर, 55 करोड़ भारतीयों को आयुष्मान योजना में पात्रता दी, 25,000 जन औषधि केंद्र खोले जा रहे हैं और 10 वर्ष से ऊपर के नागरिकों को भी प्रधानमंत्री आरोग्य योजना में पात्र बनाने का निर्णय लिया गया। लेकिन मान्यवर, इसके साथ ही एक और बात जो बार बार कही जा रही है कि जिस परिवार के अंदर 6 यूनिट होंगी केवल उनका ही आयुष्मान कार्ड बनेगा। आम तौर पर देखा जाता है कि संसद में नेता अपने भाषण और तर्क वितर्क की वजह से चर्चा में आते हैं, लेकिन काफी दिनों से नदवी जी काफी चर्चा में चल रहे हैं। आपको बता दें कि ये किसी भी तर्क वितर्क या फिर भाषण की वजह से नहीं, बल्कि संसद में खर्राटे भरने की वजह से चर्चा में आए हैं। लेकिन मौलाना साहब करे भी तो क्या करें, नींद का क्या है, वह तो कभी भी और कहीं भी आ जाती है। तभी तो कहा गया है कि प्रीत न जाने जात कुजात और नींद न जाने टूटी खाट। लेकिन गलती सिर्फ यहाँ पर इतनी हो गई कि सपा सांसद नदवी जी की यह नींद संसद भवन में लगे कैमरे में कैद हो गई। संसद में बैठे सहारनपुर से कांग्रेस सांसद इमरान मसूद का बोलने का टर्न होता है। तभी सभापति सांसद इमरान का नाम लेते हैं और कैमरा उनकी तरफ घूम जाता है। वहीं जहां इमरान बैठे थे, उनकी एक तरफ बैठे होते हैं धौरहर से सपा सांसद आनंद भदौरिया और दूसरी तरफ होते हैं रामपुर से सपा सांसद नदवी जी, जो कि संसद में बैठे खर्राटे भर रहे थे। जैसे ही कैमरा उनकी तरफ मुड़ता है, सपा सांसद आनंद भदौरिया हालात को समझते हुए नदवी साहब को जगाने की कोशिश करते हैं, लेकिन नदवी जी तो ठहरे अपने सपनों की दुनिया में गुम हो गए थे। गहरी नींद थी, नहीं जगे। आनंद भदौरिया उनको दोबारा हिलाने की कोशिश करते हैं और जोर जोर से हिलाते हैं। तब जाकर नदवी जी की नींद टूटती है और वो अपनी सपनों की दुनिया से बाहर आते हैं। आप देख सकते हैं कि नदवी जी जैसे ही नींद से जगते हैं, अपने बगल में बैठे इमरान जी को देखकर आंखें फाड़ फाड़ के देखने लगते हैं, जैसे अचानक वह एक जगह से दूसरी जगह पहुंच गए हों। संसद में बैठकर नींद लेने की वजह से नदवी जी काफी ज्यादा चर्चा में आ गए हैं और ये घटना भी काफी वायरल हो चुकी है। श्री इमरान मसूद। माननीय सभापति महोदय, महामहिम राष्ट्रपति महोदय के अभिभाषण पर आपने मुझे बोलने की अनुमति दी, मैं आपका आभारी हूं। महामहिम ने अपने संबोधन में स्वास्थ्य जैसे महत्वपूर्ण विषय पर मात्र 15 सेकंड के अंदर अपनी बात समाप्त कर दी। मान्यवर, 55 करोड़ भारतीयों को आयुष्मान योजना में पात्रता दी, 25,000 जन औषधि केंद्र खोले जा रहे हैं और 10 वर्ष से ऊपर के नागरिकों को भी प्रधानमंत्री आरोग्य योजना में पात्र बनाने का निर्णय लिया गया। लेकिन मान्यवर, इसके साथ ही एक और बात जो बार बार कही जा रही है कि जिस परिवार के अंदर 6 यूनिट होंगी केवल उनका ही आयुष्मान कार्ड बनेगा। आम तौर पर देखा जाता है कि संसद में नेता अपने भाषण और तर्क वितर्क की वजह से चर्चा में आते हैं, लेकिन काफी दिनों से नदवी जी काफी चर्चा में चल रहे हैं। आपको बता दें कि ये किसी भी तर्क वितर्क या फिर भाषण की वजह से नहीं, बल्कि संसद में खर्राटे भरने की वजह से चर्चा में आए हैं। लेकिन मौलाना साहब करे भी तो क्या करें, नींद का क्या है, वह तो कभी भी और कहीं भी आ जाती है। तभी तो कहा गया है कि प्रीत न जाने जात कुजात और नींद न जाने टूटी खाट।
लेकिन गलती सिर्फ यहाँ पर इतनी हो गई कि सपा सांसद नदवी जी की यह नींद संसद भवन में लगे कैमरे में कैद हो गई। संसद में बैठे सहारनपुर से कांग्रेस सांसद इमरान मसूद का बोलने का टर्न होता है। तभी सभापति सांसद इमरान का नाम लेते हैं और कैमरा उनकी तरफ घूम जाता है। वहीं जहां इमरान बैठे थे उनकी एक तरफ बैठे होते हैं धौरहर से सपा सांसद आनंद भदौरिया और दूसरी तरफ होते हैं रामपुर से सपा सांसद नदवी जी, जो कि संसद में बैठे खर्राटे भर रहे थे। जैसे ही कैमरा उनकी तरफ मुड़ता है, सपा सांसद आनंद भदौरिया हालात को समझते हुए नदवी साहब को जगाने की कोशिश करते हैं, लेकिन नदवी जी तो ठहरे अपने सपनों की दुनिया में गुम हो गए थे। गहरी नींद थी, नहीं जगे। आनंद भदौरिया उनको दोबारा हिलाने की कोशिश करते हैं और जोर जोर से हिलाते हैं। तब जाकर नदवी जी की नींद टूटती है और वो अपनी सपनों की दुनिया से बाहर आते हैं। आप देख सकते हैं कि नदवी जी जैसे ही नींद से जगते हैं, अपने बगल में बैठे इमरान जी को देखकर आंखें फाड़ फाड़ के देखने लगते हैं, जैसे अचानक वह एक जगह से दूसरी जगह पहुंच गए हों। संसद में बैठकर नींद लेने की वजह से नदवी जी काफी ज्यादा चर्चा में आ गए हैं और ये घटना भी काफी वायरल हो चुकी है। श्री इमरान मसूद। माननीय सभापति महोदय, महामहिम राष्ट्रपति महोदय के अभिभाषण पर आपने मुझे बोलने की अनुमति दी, मैं आपका आभारी हूं। महामहिम ने अपने संबोधन में स्वास्थ्य जैसे महत्वपूर्ण विषय पर मात्र 10 सेकंड 15 सेकंड के अंदर अपनी बात समाप्त कर दी। मान्यवर, 55 करोड़ भारतीयों को आयुष्मान योजना में पात्रता दी, 25,000 जन औषधि केंद्र खोले जा रहे हैं और 10 वर्ष से ऊपर के नागरिकों को भी प्रधानमंत्री आरोग्य योजना में पात्र बनाने का निर्णय लिया गया। लेकिन मान्यवर, इसके साथ ही एक और बात जो बार बार कही जा रही है कि जिस परिवार के अंदर 6 यूनिट होंगी केवल उनका ही आयुष्मान कार्ड बनेगा। आम तौर पर देखा जाता है कि संसद में नेता अपने भाषण और तर्क वितर्क की वजह से चर्चा में आते हैं, लेकिन काफी दिनों से नदवी जी काफी चर्चा में चल रहे हैं। आपको बता दें कि ये किसी भी तर्क वितर्क या फिर भाषण की वजह से नहीं, बल्कि संसद में खर्राटे भरने की वजह से चर्चा में आए हैं। लेकिन मौलाना साहब करे भी तो क्या करें, नींद का क्या है, वह तो कभी भी और कहीं भी आ जाती है। तभी तो कहा गया है कि प्रीत न जाने जात कुजात और नींद न जाने टूटी खाट। लेकिन गलती सिर्फ यहाँ पर इतनी हो गई कि सपा सांसद नदवी जी की यह नींद संसद भवन में लगे कैमरे में कैद हो गई। संसद में बैठे सहारनपुर से कांग्रेस सांसद इमरान मसूद का बोलने का टर्न होता है। तभी सभापति सांसद इमरान का नाम लेते हैं और कैमरा उनकी तरफ घूम जाता है। वहीं जहां इमरान बैठे थे उनकी एक तरफ बैठे होते हैं धौरहर से सपा सांसद आनंद भदौरिया और दूसरी तरफ होते हैं रामपुर से सपा सांसद नदवी जी, जो कि संसद में बैठे खर्राटे भर रहे थे। जैसे ही कैमरा उनकी तरफ मुड़ता है, सपा सांसद आनंद भदौरिया हालात को समझते हुए नदवी साहब को जगाने की कोशिश करते हैं, लेकिन नदवी जी तो ठहरे अपने सपनों की दुनिया में गुम हो गए थे। गहरी नींद थी, नहीं जगे। आनंद भदौरिया उनको दोबारा हिलाने की कोशिश करते हैं और जोर जोर से हिलाते हैं। तब जाकर नदवी जी की नींद टूटती है और वो अपनी सपनों की दुनिया से बाहर आते हैं। आप देख सकते हैं कि नदवी जी जैसे ही नींद से जगते हैं, अपने बगल में बैठे इमरान जी को देखकर आंखें फाड़ फाड़ के देखने लगते हैं, जैसे अचानक वह एक जगह से दूसरी जगह पहुंच गए हों। संसद में बैठकर नींद लेने की वजह से नदवी जी काफी ज्यादा चर्चा में आ गए हैं और ये घटना भी काफी वायरल हो चुकी है।
इमरान मसूद, माननीय सभापति महोदय, महामहिम राष्ट्रपति महोदय के अभिभाषण पर आपने मुझे बोलने की अनुमति दी, मैं आपका आभारी हूं। महामहिम ने अपने संबोधन में स्वास्थ्य जैसे महत्वपूर्ण विषय पर मात्र 10 सेकंड 15 सेकंड के अंदर अपनी बात समाप्त कर दी। मान्यवर, 55 करोड़ भारतीयों को आयुष्मान योजना में पात्रता दी, 25,000 जन औषधि केंद्र खोले जा रहे हैं और 10 वर्ष से ऊपर के नागरिकों को भी प्रधानमंत्री आरोग्य योजना में पात्र बनाने का निर्णय लिया गया। लेकिन मान्यवर, इसके साथ ही एक और बात जो बार बार कही जा रही है कि जिस परिवार के अंदर 6 यूनिट होंगी केवल उनका ही आयुष्मान कार्ड बनेगा। आम तौर पर देखा जाता है कि संसद में नेता अपने भाषण और तर्क वितर्क की वजह से चर्चा में आते हैं, लेकिन काफी दिनों से नदवी जी काफी चर्चा में चल रहे हैं। आपको बता दें कि ये किसी भी तर्क वितर्क या फिर भाषण की वजह से नहीं, बल्कि संसद में खर्राटे भरने की वजह से चर्चा में आए हैं। लेकिन मौलाना साहब करे भी तो क्या करें, नींद का क्या है, वह तो कभी भी और कहीं भी आ जाती है। तभी तो कहा गया है कि प्रीत न जाने जात कुजात और नींद न जाने टूटी खाट। लेकिन गलती सिर्फ यहाँ पर इतनी हो गई कि सपा सांसद नदवी जी की यह नींद संसद भवन में लगे कैमरे में कैद हो गई। संसद में बैठे सहारनपुर से कांग्रेस सांसद इमरान मसूद का बोलने का टर्न होता है। तभी सभापति सांसद इमरान का नाम लेते हैं और कैमरा उनकी तरफ घूम जाता है। वहीं जहां इमरान बैठे थे, उनकी एक तरफ बैठे होते हैं धौरहर से सपा सांसद आनंद भदौरिया और दूसरी तरफ होते हैं रामपुर से सपा सांसद नदवी जी, जो कि संसद में बैठे खर्राटे भर रहे थे। जैसे ही कैमरा उनकी तरफ मुड़ता है, सपा सांसद आनंद भदौरिया हालात को समझते हुए नदवी साहब को जगाने की कोशिश करते हैं, लेकिन नदवी जी तो ठहरे अपने सपनों की दुनिया में गुम हो गए थे। गहरी नींद थी, नहीं जगे। आनंद भदौरिया उनको दोबारा हिलाने की कोशिश करते हैं और जोर जोर से हिलाते हैं। तब जाकर नदवी जी की नींद टूटती है और वो अपनी सपनों की दुनिया से बाहर आते हैं। आप देख सकते हैं कि नदवी जी जैसे ही नींद से जगते हैं, अपने बगल में बैठे इमरान जी को देखकर आंखें फाड़ फाड़ के देखने लगते हैं, जैसे अचानक वह एक जगह से दूसरी जगह पहुंच गए हों। संसद में बैठकर नींद लेने की वजह से नदवी जी काफी ज्यादा चर्चा में आ गए हैं और ये घटना भी काफी वायरल हो चुकी है। श्री इमरान मसूद, माननीय सभापति महोदय, महामहिम राष्ट्रपति महोदय के अभिभाषण पर आपने मुझे बोलने की अनुमति दी, मैं आपका आभारी हूं। महामहिम ने अपने संबोधन में स्वास्थ्य जैसे महत्वपूर्ण विषय पर मात्र 10 सेकंड 15 सेकंड के अंदर अपनी बात समाप्त कर दी। मान्यवर, 55 करोड़ भारतीयों को आयुष्मान योजना में पात्रता दी, 25,000 जन औषधि केंद्र खोले जा रहे हैं और 10 वर्ष से ऊपर के नागरिकों को भी प्रधानमंत्री आरोग्य योजना में पात्र बनाने का निर्णय लिया गया। लेकिन मान्यवर, इसके साथ ही एक और बात जो बार बार कही जा रही है कि जिस परिवार के अंदर 6 यूनिट होंगी केवल उनका ही आयुष्मान कार्ड बनेगा। आम तौर पर देखा जाता है कि संसद में नेता अपने भाषण और तर्क वितर्क की वजह से चर्चा में आते हैं, लेकिन काफी दिनों से नदवी जी काफी चर्चा में चल रहे हैं। आपको बता दें कि ये किसी भी तर्क वितर्क या फिर भाषण की वजह से नहीं, बल्कि संसद में खर्राटे भरने की वजह से चर्चा में आए हैं। लेकिन मौलाना साहब करे भी तो क्या करें, नींद का क्या है, वह तो कभी भी और कहीं भी आ जाती है। तभी तो कहा गया है कि प्रीत न जाने जात कुजात और नींद न जाने टूटी खाट।
लेकिन गलती सिर्फ यहाँ पर इतनी हो गई कि सपा सांसद नदवी जी की यह नींद संसद भवन में लगे कैमरे में कैद हो गई। संसद में बैठे सहारनपुर से कांग्रेस सांसद इमरान मसूद का बोलने का टर्न होता है। तभी सभापति सांसद इमरान का नाम लेते हैं और कैमरा उनकी तरफ घूम जाता है। वहीं जहां इमरान बैठे थे उनकी एक तरफ बैठे होते हैं धौरहर से सपा सांसद आनंद भदौरिया और दूसरी तरफ होते हैं रामपुर से सपा सांसद नदवी जी, जो कि संसद में बैठे खर्राटे भर रहे थे। जैसे ही कैमरा उनकी तरफ मुड़ता है, सपा सांसद आनंद भदौरिया हालात को समझते हुए नदवी साहब को जगाने की कोशिश करते हैं, लेकिन नदवी जी तो ठहरे अपने सपनों की दुनिया में गुम हो गए थे। गहरी नींद थी, नहीं जगे। आनंद भदौरिया उनको दोबारा हिलाने की कोशिश करते हैं और जोर जोर से हिलाते हैं। तब जाकर नदवी जी की नींद टूटती है और वो अपनी सपनों की दुनिया से बाहर आते हैं। आप देख सकते हैं कि नदवी जी जैसे ही नींद से जगते हैं, अपने बगल में बैठे इमरान जी को देखकर आंखें फाड़ फाड़ के देखने लगते हैं, जैसे अचानक वह एक जगह से दूसरी जगह पहुंच गए हों। संसद में बैठकर नींद लेने की वजह से नदवी जी काफी ज्यादा चर्चा में आ गए हैं और ये घटना भी काफी वायरल हो चुकी है। श्री इमरान मसूद। माननीय सभापति महोदय, महामहिम राष्ट्रपति महोदय के अभिभाषण पर आपने मुझे बोलने की अनुमति दी, मैं आपका आभारी हूं। महामहिम ने अपने संबोधन में स्वास्थ्य जैसे महत्वपूर्ण विषय पर मात्र 10 सेकंड 15 सेकंड के अंदर अपनी बात समाप्त कर दी। मान्यवर, 55 करोड़ भारतीयों को आयुष्मान योजना में पात्रता दी, 25,000 जन औषधि केंद्र खोले जा रहे हैं और 10 वर्ष से ऊपर के नागरिकों को भी प्रधानमंत्री आरोग्य योजना में पात्र बनाने का निर्णय लिया गया। लेकिन मान्यवर, इसके साथ ही एक और बात जो बार बार कही जा रही है कि जिस परिवार के अंदर 6 यूनिट होंगी केवल उनका ही आयुष्मान कार्ड बनेगा। आम तौर पर देखा जाता है कि